दोस्तों ट्रेन चलने के बाद शौच के लिए गई महिला के साथ ऐसी घटना घटी जो सभी को हैरान कर दिया। ट्रेन में कब कैसा किसके साथ मुसीबत आ जाए किसी को मालूम नहीं चलता, इसलिए हमेशा सावधानी से ट्रेन में सफर करें। आखिर क्या था पूरा मामला, आइए जानते हैं। दोस्तों न्यूज आर्टिकल से मिली जानकारी के अनुसार वह महिला अपने परिवार और बच्चों के साथ शादी में शामिल होने के लिए ट्रेन से बिहार के सीतामढ़ी जा रही थी, लेकिन उस महिला का यह सफर आखिरी सफर बन गया। जसीडीह स्टेशन से ट्रेन खुलने के बाद वह महिला शौच के लिए गई थी। आशंका जताई जा रही है कि कोच के वॉश बेसिन पर हाथ धोने के क्रम में ट्रेन के झटके से वो नीचे गिर गई। आसपास मौजूद यात्रियों ने तुरंत शोर मचाया और ट्रेन को रोका गया। हालांकि ट्रेन से गिरने के कारण घटना स्थल पर वो महिला नहीं बच पाई। दोस्तों कभी भी ट्रेन में सफर के दौरान गेट के आसपास ना जाए। इस घटना को लेकर आपका क्या विचार है, कमेंट में जरूर